दोस्तों, क्या आपके घर के पास भी कभी टूर्नामेंट हुआ है? मेरे घर के इधर सामने टूर्नामेंट हो रहा है और मज़े की बात यह है कि वहाँ कैसे कैसे गाने बजाए जा रहे हैं यार। मैं जोरू का गुलाम बन के रहूँगा, मुन्ना भैया आजा। देखो, थोड़ा थोड़ा आपको आवाज़ भी आ रही होगी। वहाँ पे टूर्नामेंट खेले जा रहे हैं और ये देखो कितना बढ़िया दृश्य देखने को मिल रहा है यहाँ पे। ये पंछी है, डेली यहाँ पे आ जाता है ऐसे और मस्त घूमता है आके। ये पूरा खेत बढ़िया है यार। तो कमेंट करके बताओ कि आपके घर के पास भी कभी टूर्नामेंट हो रहा है क्या, अभी ऐसा कुछ?